43 अभी सेकेंड इसका ट्रान ये बहन का। और मैं कितना बनाता है देखते हैं। खुद नहीं खुद गन रहा है। असली के गन रहा की नकली है। तो ठंडा महीना में ये गेम बहुत खेला जाता है। इसको चुंगी बोलता है। साइकिल के ट्यूब को बनाया होता है काट काट के। 60 हो गया। गाइस फाइनली फिर आ गया मेरा टायर शॉप में। फिर यूट्यूबर लोग नीचे से आ गया तो इन लोग राइड करेगा बोलता है तावांग तक। तो आज मेरा शॉप में आया है तो टायर हवा चेक कर लिया। तो उन सभी से भी बात करेंगे कहाँ तक कैसे कैसे जाएगा। उसका ब्लॉग का नाम को भी पूछेगा तो गाइस मिला देंगे। तो ये ब्रोदर का है। हाय गाइस। तो सबसे बड़ा तो अपना नाम बता दो। मेरा नाम है शरीफुल हक। उसका अपना ब्लॉग का नाम बता दो। मेरा यूट्यूब में चैनल है शरीफुल ब्लॉग्स। ऐसे ही मतलब ट्रैवल ब्लॉग्स डालता रहता हूँ। मोटो ब्लॉग ना ज़्यादा। मोटो ब्लॉग ज़्यादा नहीं डालता हूँ। वैसे मतलब लाइफस्टाइल ब्लॉग ज़्यादा करता हूँ। मतलब ट्रैवल ब्लॉग होता है ज़्यादा। जी जी। कहीं पर जाता हूँ तो ब्लॉग बना लेता हूँ। जी जी। एंड हम लोग अभी जा रहे हैं बुमला पास तक जाएंगे। ऑलरेडी मैं एक बार आ चुका हूँ। जी जी जी। माधुरी लेक जो है वहाँ तक जा चुका हूँ। तो बुमला नहीं जा पाया था। 2021 में आया था। तो इस बार सोच रहे बुमला पास तक जाएंगे। अगर ज़्यादा स्नोफॉल ना हुआ तो जाएंगे। ओके। भैया को मिलके अच्छा लगा बहुत ज़्यादा। तो इनका ब्लॉग में विजिट करो तो ना इसका क्या क्या सीन है। हाँ सारा सीन दिखाई देगा आप लोग को। ताउंग में कहाँ कहाँ घुमा। उसका साथ एक फ्रेंड्स भी है। अपना फ्रेंड्स नाम बता दो आपको। मेरा नाम मुस्तफा है। मुस्तफा उनके साथ हूँ। तो फ्रेंड्स भी आया। आपको तो ब्लॉग नहीं है ना। तो दोस्ती है दोनों साथ। ट्रेवलर है और ट्रैवलर करता है और दोनों जाएगा तावांग। तो थैंक यू मेरा चैनल में जुड़ने के लिए। काफ़ी अच्छा है। नीचे से भी घूमना आता है। तावांग में बहुत लोग जाता है बाइकर लोग। तो फिर आज मेरे साथ जुड़ गया। हमको भी बहुत अच्छा लगता है किसी का सेवा करने के लिए। उस हाईवे में बैठ गया। तो इसी तरह नज़ारा रहेगा हर दिन। नया नया ऐसे मिलेंगे ना। तो सेफ जर्नी ब्रो। थैंक यू। आप रोज डालते हैं ब्लॉग। तो इसी तरह है दिनचर्या। तो हाईवे में बैठा है तेजपुर एंड तावांग हाईवे। तो इसी तरह यूट्यूबर लोग को मिलते रहता है। हमको भी अच्छा ही लगता है दिनचर्या। तो फिर ये ब्रो लोग आया तावांग घूमने के लिए। तो हर यूट्यूबर को मिलते रहता हूँ। इसी तरह मेरा दिनचर्या चलता रहता है। तो इन लोग भी राइड कर जा रहा है। तो सेफ जर्नी एंड बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू ब्रो। एंड भैया का चैनल को बहुत ज़्यादा प्यार दो। सब लोग सपोर्ट करो भैया को। भैया का ही है टायर दुकान। एंड आप लोग जब भी तावांग साइड जाते हो बॉमडिला मिलने से पहले आई थिंक 18 या 19 किलोमीटर टेंगाहाट में भैया का एक टायर शॉप है। एक्चुअली ज़्यादातर टायर शॉप यहाँ पर मिलता नहीं है। मैं लगभग 40-30 किलोमीटर्स में ढूंढ के आ रहा हूँ। टायर शॉप कहीं पर भी नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पर आके फाइनली मिल गया। तो थैंक यू भैया यहाँ पर आप मतलब ये काम स्टार्ट करने के लिए। क्योंकि अरुणाचल में ज़्यादा नहीं मिलता है टायर शॉप। तो भैया ने खोला। एंड भैया को आप लोग दबा के सपोर्ट करो। सब लोग सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, सब करो। थैंक यू ब्रो। वेलकम ब्रो। एंड बेस्ट ऑफ लक एंड सेफ जर्नी। थैंक यू ब्रो। तो मज़ा आता हमको भी। तो अपना सेवा में लगा रहता हूँ। अच्छे लगता है हमको भी ब्लॉग बनाने के लिए। तो जा रहता हूँ। तो एवरीवन गाइस तो फिर ऑनलाइन परचेज किया इंडिकेटर बाइक का यामा बाइक का। तो कैसे आए हैं देखते हैं। इसको खुल के मंगाया था शायद मिंत्रा से आया है क्या। ओ लगभग आ गया यामा का इंडिकेटर। पहला जैसा नहीं है लेकिन बट ओरिजिनल जैसा नहीं होता होगा। और वो तो यामा का है। देखते हैं। लाइक दिस। तो 1 2 3 4 लगभग एक जोड़ी का 500 कुछ पड़ गया। इसको 500 कुछ। तो लगभग सामान तो वैसे ही आया है। ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। सामान ठीक ही है।
ये यम्मा के है इंडिकेटर, लगभग ठीक ही है। तो माल तो ओके आया, बढ़िया है। आज करके देखा अनबॉक्सिंग, यम्मा का चारों इंडिकेटर खुद का अपना जो ओरिजिनल है वो लगा देगा सोचा, तो पैनल आ गया, मजे आ गया। तो आज का दिनचर्या भी खत्म। ये बहन लोग भी देखो आपस में डिस्कस कर रहे, डिस्कस पास होगा ना फेल होगा सब डिस्कस कर रहे हैं। बट इन लोग भी डर भी बहुत है अंदर में। फेल हुआ मतलब तो बहुत गाली खाएगा, 1 साल का मेहनत। एंड पास हुआ मतलब तो इन लोगों की तरफ से एक किटकैट, एक किटकैट, एक किटकैट, 3 किटकैट मिलेगा हमको। तो आज का शाम भी ठीक ही है, देखो रहा। तो आर्मी का टायर भी यहाँ बना के रख दिया। ये पास होगा उसे बहुत खुश है। फेल होगा फेल। अब पास होता है फोन दिलाने वाला हाँ, तो देखो आर्मी का टायर बना के रख दिया, पास हो गए इन लोग। क्यों बोलते हो?